स्पेशली जाफर एक्सप्रेस का वाक़या हुआ, उससे पहले बनू का वाक़या हुआ, कैन पे हमला हुआ, उसके बाद हमने देखा कि जंडोला में पोर्ट पे हमला हुआ और बड़े हमले हुए। मतलब कि बनू में अगर आप देखें तो उसमें 8-10 सुसाइड बॉम्बर्स जो थे वो शामिल थे। इसी तरह जंडोला में, इसी तरह ये जो BLA ने किया, जाफर एक्सप्रेस ने, लग ऐसा रहा था कि पाकिस्तान अभी 2-3 दिन में जो है ना ये फॉल करेगा और खैबर पख्तूनख्वा चली गई या बलूचिस्तान चला गया। तो इंटरनली एक हो गया कि जी इस मसले को एड्रेस करना है। तो ज़ाहिरी बात है कि जिस तरह उस दिन सादिक खान साहब ने कहा कि हमें ऑनेस्टली ये हमें यकीन, हम इस पे हमें पता है कि इस मसले का एक इंटरनल डायमेंशन है, यानी पाकिस्तान के अंदर, लेकिन इसका एक एक्सटर्नल भी है, और वो ये है कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन यूज़ हो रही है। तो पाकिस्तान ने इंटरनली जो है ना बड़े टफ एक्शन लिए, और हम देख रहे हैं कि उसके बाद जो है ना दहशतगर्दों को, अस्करियत पसंदों को संभलने का मौका नहीं दिया है, बल्कि रोज़ाना की बुनियाद पे हम देखते हैं कि कहीं से 10 लोग मारे गए, कहीं से 20 मारे गए, कहीं से 5 मारे गए, और वो जो पहले हमले करते थे उसको बिल्कुल तकरीबन ख़त्म किया, एलिमिनेट किया गया है। इस दौरान पाकिस्तान ने कोशिश की, सादिक खान साहब को भेजा, सादिक खान साहब ने उनके साथ बातचीत की। अभी चाहिए तो ये था कि अगर अच्छी हमसायदगी, जिसके अफ़गान तालिबान कह रहे हैं, या इस्लामी उसूल, तो वो एक डेलीगेशन भेज देते कि जी पाकिस्तान के जो ख़दशात है इसको हम एड्रेस करते हैं या नहीं करते हैं, हमारे भी कुछ मसाइल है। बजाय इसके वहाँ से कुछ ऐसी खबरें आ गई कि जी हम नहीं मानते, हमारे यहाँ है ही नहीं। अभी ये बात तो जब आप देखते हैं कि आपके घर से हमला हो रहा है, पाकिस्तान ने जब ये फैसला किया कि जी अब हम TTP बात होगी, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, इसको स्टॉप करना होगा, वरना पाकिस्तान कोई दूसरे मसले पे आगे चलने के लिए तैयार नहीं है। ना हम बिजनेस करते हैं, ना ट्रेड करते हैं, कुछ भी नहीं करते हैं। हमारा घर महफूज होना है, हमारे बच्चे महफूज होने हैं, हमारे इलाके महफूज बनाने हैं। ये सबसे बड़ा जो तौर पाकिस्तान ने कहा कि ये हमारी रेड लाइन